हेलो, इस कैसे हो? यहाँ पे मैं आ चुका हूँ मिल्टा पावर। क्या है दादी? यहाँ से उतरने के बाद मैं लूट करता हूँ और यहाँ से फिर चलते हैं बंदों के पास। चलो, यहाँ से मैं थोड़ा ट्रिक लगाना चाहता था पर मेरे दोस्त ने यहाँ से नॉक कर दिया। वो रिवाइव देने जा रहा होता है और वो छत पे होते हैं और अभी नहीं करते हैं। चलो धक्का। और ये पता नहीं क्या कर रहा था भाई, आगे आके फिर वापस चले गया पीछे। इसकी शॉट। वहाँ से फाइट लेने के बाद जाते हैं हम ब्रिज पे और ब्रिज पे आ जाते हैं बंदे जिनके पास है अच्छी खासी लूट। उनका ये पता नहीं बंदा करना ही चाहता था, गाड़ी से उसके पीछे रख सकता पर आगे आ गया और इसे मैंने कर दिया नॉकआउट। पर दोनों जाता है और मेरे पास हीलिंग नहीं होती है, इसलिए मैं पीछे जा रहा होता हूँ। निकलने ही वाला होता हूँ उतने में आती है मुझे गाड़ी की आवाज़। पर मैं थोड़ा आगे जाके फिर देखो इन्हें कैसे करते हैं धप्पा। गाड़ी तो खत्म है भाई वो। और ये भाई सोच ही रहे होंगे क्या हुआ इनके साथ। देखते देखते एक घट गए इनकी स्कोर खत्म। छोटी छोटी आवाज़ आती है और फिर हम देख रहे क्या है ये बंदे। और फिर दो बंदे दिखते पता नहीं वही क्या कर ही क्या रहे थे, पकड़म पकड़ाई और उछलम कूद खेल रहे थे। और फिर इन्हें करते हम धप्पा जाएंगे उनको रश करने सीधा। ये दोनों जाके पीछे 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 छुप गए हैं। इन्होंने बहुत तंग कर दिया, अब इन्हें जाके मार के आएंगे। देखते रहो कैसे मारते हो। चलो चलो M4 पकड़ा बहुत ज्यादा, मेरा पता नहीं मार पाऊंगा। नहीं M4 है भाई M4। और उन पे गाड़ी से रश करते हैं और देखना एंड में कदम पे चलने वाला करता है। ये कंटिन्यू साथ है। यहाँ पर मैं अपने टीममेट को चीख चीख के बोलता बंदा हो रहा बंदा हो रहा, उन्हें दिखता ही नहीं। और फिर यहाँ पे ये बंदा मेरी ऐसी की तैसी कर देता पूरी, पर फाइनली से मारी देते हैं। और फिर आते हैं पूरे 3 बंदे जिनकी हम बहुत देर से तलाश कर रहे होते हैं। मेरे दोस्त को दिखता है, फिर वो एनिमी से हिट करता है। फिर चलते हैं भाई उनकी तरफ और भाई देखते ही जाना इनको कैसे मारेंगे, बिल्कुल रुला देंगे। समझ नहीं आएगा क्या होगा इनके साथ। और ये इनको मारा, ये गाड़ी चल गई पता नहीं। और यहाँ पे आते हैं स्कूल अपार्टमेंट पर। नेट अलग तरीके का भांग पी के बैठा था, लोडिंग को लोडिंग आते ही गया। Watch out! टीम में हो जाते हैं वो ऊपर सेकंड फ्लोर पे ही। और इतने मेरे को एक बंदे की झलक दिख जाती है। और अब देखो भाई इसे कैसे करता हूँ मैं तो। और ये बंदा सोचेगा क्या ओपन मेरे साथ। अब ये से चला 1 मिनट परफेक्ट, ये धूम बूम। और अब चलते हैं भाई, रश करते हैं। ये दोनों भाई देखना इसके दोनों बाकी टीममेट कौन सा गंजा फूक के बैठे, पता नहीं क्या कर रहे थे। मैं अंदर घुस भी जाऊँ तो दूसरी टीममेट में आते मेरी एक और गाड़ी के बाद और मैं जाता नहीं। और फिर यहाँ से फाइट लेता हूँ और ये बंदे जैसे मुझे दिखा वैसे करूँगा मैं धप्पा। और एक धप्पा हो चुका है, दोनों को चुका है। बंद करेंगे रश। तो हम जैसे लोग जाते सामने एक बंदा दिखा और भाई मेरे को ये समझ नहीं आता सामने वाले बंदे गाड़ी को देख के उसकी बात में क्या लगता है बच जाएंगे। उसे मार के अब हम उसके टीममेट को ढूंढने जाते हैं, पीछे से बैक फायरिंग करता है। और भाई इसको भी देखना, इसमें भी इसकी तरह भांग पी के बैठा होता है। और ये भी हमें देख कर गोली चला देगा, सब कुछ करके फिर जाके फिर सामने लेट जाएगा। फिर इन्हें क्या लगता है कि ऐसे बच जाएंगे, समझ नहीं आता ये क्या खेलते हैं। हम पूरा ब्रिज घूम के आया, फिर ब्रिज कैंप मिलते नहीं, इतने मेरे को दिखती है बग्गी। और भाई आगे देखते जाने बग्गी वाला कितना परेशान करेगा, तगड़ा काम करके बैठता है। यहाँ से हम इसे ढूंढते फुटस्टेप भी आता, सब कुछ आता, पर सब कुछ ट्राई करूँगा पर कहीं नहीं मिलेगा ये हमें। फिर मैं देखते हैं इधर उधर ढूंढते, शैक में भी नहीं मिलते। फिर हमें मैं इसकी बग्गी लेके जाता हूँ, फिर भी ये कुछ नहीं करता। एंड में पता चलता है कि इसके ऊपर चढ़ा हुआ है। फिर इसे देखो पता मेरे दोस्त में कैसे मारता है।
Ahí ya pido, cállate, pido, ¿verdad? Watch out! Tole pila gahi royo. Online kuro marketing line project apa gore. Eko risk kore apno ke risk kare. Ebe samso bochre brand ta ekটু সেলার গেল বলি কম কমিশন লাভ হলো। मैं बहुत ट्राई करूँगा कंटेनर पे चढ़ूँ, यहाँ से वहाँ से चढ़ूँ, नेट वेट सब फेंक चुका होता हूँ मरी, पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उतनी मेरा टीममेट इसे ख़त्म कर देगा। हां मेरे पास है ऊपर बैठा हो करला वाले इरोड़ा पर खाते आई से ऑनलाइन कंपनी आई ना ठंडा का तो लास्टिंग को दलाना मेरे को तो अभी इसमें मॉली नहीं ठीक लास्टिंग को दलाना वो जला वो जला तो नॉक भी होगा देखो नॉक भी होगा ओटा আছে ওটা ওর ভাত যাবে Watch out! Okay. ওটা খেলবো তুই তুই টপ রাখ কিন্তু প্ল্যান দেখো পুরো ঝটা Watch out! नहीं चाहिए ये लोग करके Mark the जब location. मेरे पीछे से फायरिंग होती है मैं मारता हूँ, पर वो छूट जाता है, तो मेरे टीममेट को नॉक कर देता है। मैं फिर वो कवर फायर खोल देता हूँ। अच्छा बात है फॉर्मल डिस्ट्रोजन ले देवे तार जो भी एक्टिव किया थोड़ा एक्चुअली फेयरली कर दूंगी आगे मैं सोचता हूँ इसे गाड़ी से क्यों ना रख लिया जाए, फिर मैं जैसे ही कर जाऊँ तो मेरे टीममेट के साथ निकलते, पर भाई यहाँ मेरे साथ क्या होने वाला भाई, इसका बंदा पानी से पता चल जाएगा। और फिर यहाँ से जाते हैं मुझ पर ब्रश करने, और ये बंदा भी उस अपार्टमेंट की तरह निकला, ये भी हील कर रहा है, मार नहीं रहा, फाइटिंग नहीं दे रहा, ऐसे करता है। अभी उस बंदे की तरह पेट्रोल पंप पर चढ़ना चाहता, पर कोई फायदा नहीं करना, टीममेट को पीछे से मार देने के पेट्रोल बच नहीं पाता, पर वो सब पूरा खत्म कर दिया। अब देखो कैसे बदला लेता हूँ मैं इससे। Watch out! Watch out! ये बंदा बिल्कुल ही अलग तरीके से क्यों हुआ है, पता ही नहीं चल रहा है, यहाँ से क्लेम कर चुका हूँ। मैं पूरा देख के जाता हूँ, जब से देखो ग्रेनेड से कैसे उड़ाया जाएगा, पीछे से मेरी टीम में एक और रश हो जाता है, उसे भी बचाना पड़ता है मेरे को, इसे नॉक करके उसी के पास गया ने, और ये ना टीममेट बताता है कि वो दूर से मारा था उन्हें, इसलिए अब हम यहीं थोड़ी देर अपना फोन यहीं से पुश कर सकते हैं। अब हम ये बंदे जो है मेरे दो टीममेट हमारा बहुत देर से हमें भी तंग करे, तो फिर मुझे देखने का नहीं देता है, बंदा साफ बन के अलग ही तरीके से लेटा हुआ है। अब उसे करेंगे हम फिनिश, और ये पड़ा उसके हेडशॉट हम, और इसके टीममेट के इसको पूरा ध्यान दिया, दूसरा टीममेट इसका अब मिलता नहीं है, हम पीछे वाले को देखेंगे। यदि होल्ड करके रखते पर हैंड में हमारे हाथ से गोल निकल जाते, फिर हमें रश करना ही पड़ता। और अब देखो इनसे कैसे चिकन डिनर हम छीनेंगे, और ये चाहते हैं हम डायरेक्ट ठोकेंगे अब हम पत्थर पे। इसका टीममेट एक आगे पेड़ पे बैठा रहता है और एक आगे यहीं पे, जिसको मैं बहुत देर से नॉक कर रहा हूँ बार बार, पर वो बच जाता है हर बार, बट फाइनली वो मरेगा मेरे हाथों से। Mark the location. मार